हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग बात करेंगे कॉफ के बारे में। खांसी क्या है? खांसी शरीर की एक प्राकृतिक सुरक्षा प्रक्रिया है, रिफ्लेक्स है, जो हमारे तंत्र, श्वसन तंत्र, गला यानी कि विंड पाइप और फेफड़ों में जमा बलगम, धुआं, कीटाणु को बाहरी कणों को बाहर निकालने में मदद करती है। अब खांसी के 3 प्रकार होते हैं: एक्यूट, सब एक्यूट, क्रोनिक। अब एक्यूट में 3 हफ्तों से कम अगर है खांसी तो वो एक्यूट है, 3 से 8 हफ्तों से ज़्यादा है तो वो सब एक्यूट है, और 8 हफ्तों से भी अधिक तो वो क्रोनिक खांसी है। अब खांसी के कारण क्या क्या हैं? इन्फेक्शन, पहला कारण इन्फेक्शन, जिसमें सर्दी, जुकाम, वायरल फीवर, बुखार, कोविड-19, निमोनिया। दूसरा कारण है एलर्जी, धूल से एलर्जी हो गया, कोई जानवर से, उसके बाल के से होते हैं एलर्जी, वेदर, मौसम में परिवर्तन हो गया उसके वजह से एलर्जी होते हैं। तीसरा कारण है इरिटेंट्स। इरिटेंट्स में क्या? तो स्मोक, पॉल्यूशन, कोई केमिकल का गैस और उसके धुएं से एलर्जी, परफ्यूम जो हम लोग यूज़ करते हैं परफ्यूम से एलर्जी, अस्थमा। अब खांसी के लक्षण क्या क्या हैं? जो कि सामान्य लक्षण है: सूखी खांसी होना, बलगमी खांसी होना, गले में जलन, गले में खुजली या चुभन होना। अब जब खांसी हो जाती है, संक्रमण हो जाती है, तो उसमें क्या क्या सिम्टम्स उत्पन्न होते हैं? बुखार होना, सिर दर्द, बॉडी पेन करना, शरीर पूरी दर्द करना, गले में खराश। एलर्जी में क्या क्या होंगे? छींकें होंगी, आँखों में खुजली होगी, मौसम या किसी जगह बदलने पे नाक बहना होगा, घबराहट होगी, सांस लेने में तकलीफ होगी। अब गड, जो हम लोग गड में बात किए, गड में क्या क्या सिम्टम्स उत्पन्न होगी? खट्टा पानी आना, छाती में जलन होगा, खाना खाने के बाद लेटने पे खांसी बढ़ जाना। अब इसमें वार्निंग साइंस क्या क्या होंगे? खतरे की जो लक्षण होगी, वार्निंग साइंस, वो क्या क्या होंगे? इसमें वार्निंग साइंस होगी जिसमें आपको तुरंत डॉक्टर से सलाह लेने की ज़रूरत पड़ेगी। जैसे खांसी में से खांसते खांसते कफ के तौर पे खून आना, बहुत तेज़ बुखार होना, सांस लेने में दिक्कत होना, सीने में दर्द। 3 हफ्ते से अधिक चलने वाली खांसी हो तो आप लोग तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें।